વિદ્યાર્થીના મોતનું રહસ્ય શું પરિજનોના શાળા પર ગંભીર આક્ષેપ નમસ્કાર ગુજરાત તકના ક્રાઇમ રિપોર્ટમાં આપનું સ્વાગત છે સુરતના સચિન વિસ્તારમાં આવેલા તળાવમાંથી વિદ્યાર્થી નો મૃત્યુ મળતા ખળભળાટ મચી ગયો છે વિદ્યાર્થીના પરિવારજનોએ શાળાના શિક્ષકો અને અન્ય વિદ્યાર્થીઓ પર ગંભીર આરોપ લગાડ્યા છે સમગ્ર મામલે ડીઓએ તપાસ કમિટીની રચના કરવામાં આવી છે તપાસ કમિટીના રિપોર્ટ બાદ આ મોત પાછળનું હકીકત સામે આવશે ત્યારે શું હતો મામલો જોઈએ રિપોર્ટમાં સુરતના સચિન વિસ્તારમાં આવેલા તળાવમાંથી એક વિદ્યાર્થીનો મૃતદેહ મળી આવ્યો હતો આ બનાવ અંગે તપાસ કરતા જાણવા મળ્યું છે કે વિદ્યાર્થી મયંક જાની ઉંમર ચૌદ વર્ષની છે અને તે સચિન વિસ્તારની સરસ્વતી વિદ્યાલયમાં અભ્યાસ કરતો હતો મૃતક વિદ્યાર્થીના પરિવારે શાળાના શિક્ષકો અને અન્ય વિદ્યાર્થી પર ગંભીર આક્ષેપ કર્યા છે પરિવારજનોના જણાવ્યા મુજબ મૃતક વિદ્યાર્થીને બોલવામાં સમસ્યા હતી જેથી અન્ય વિદ્યાર્થીઓ તેની મજાક ઉડાવતા હતા જેને લઈ ઝઘડો થયો હોવાનો પરિવારજનો આરોપ લગાડી રહ્યા છે વિદ્યાર્થીએ ઘરે આવીને ભોજન પણ લીધું ન હતું પોતાનો નાસ્તો પણ ખાધા વગર લાવ્યો હતો સાંજના સમયે વિદ્યાર્થી સાયકલ લઈને બહાર ગયો હતો બાદમાં તે ઘરે પરત આવ્યો ન હતો શોધખોળ હાથ ધરતા તળાવમાંથી વિદ્યાર્થીનો મૃતદે મળ્યો હતો ગળા પર નિશાનના કારણે પરિવારજનોએ હત્યાનો આરોપ લગાવ્યો છે મેં અમિત ઝાહો મેરા જો ભતીજા હે મેંક ઓ લક્ષ્મીવિલા મે રહેતા હે મેરા ભાઈ ક સબ તો દિલ્હી કે તરા તલવી સ્કૂલ ગયા થા સ્કૂલ સે પ્રિન્સિપલ કા 11:00 વાજે ઉસકે મમ્મી પે ફોન આયા થા કે બચ્ચે હે કુછ હુઆ હે તો આપ સ્કૂલ મે આવ તો મમ્મી ને બોલેગા બે 11:00 બજ ગયા હાફ દે હે કબ છુટ્ટી હો જાયેગા आ गया। फिर मम्मी के लगा नाश्ता भी नहीं किया था लंच नहीं लिया था उस बच्चे चिढ़ा रहे थे मैं गाली दिया तो मेरे को मारा भी फिर प्रिंसिपल के पास भी ले गया प्रिंसिपल भी मारे और, और फिर मेरे को बोले कि मैं तुमको जो तो बच्चा जो है तो मम्मी बोले कि कोई बात नहीं है कल हम चलेंगे उसके पापा के साथ में और हम बात करेंगे तो बच्चे ने बोला कि नहीं मम्मी वहाँ पे जाओगे तो बच्चा बहुत बदमाश है और बोल रहा था कि मैं अपने मम्मी पापा से भी नहीं रहता हूँ तो तुम कौन से हो मैं तुमको एक दो दिन में मरवा दूंगा ऐसा उसने अपने मम्मी को बोला तो और बहुत जोर से रोने लगा फिर मम्मी ने उसको सांत्वना दिया रहा है कि ऐसा कुछ भी नहीं होगा फिर उसको सुलाया सोया फिर उठा फिर ट्यूशन का तैयारी किया फिर छह पाँच बजे निकला कि एक घंटा ट्यूशन का टाइम है मैं साइकिल से घूम के आता हूँ और तो फिर गया फिर वो आया ही नहीं फिर वो जब उसके पापा सात बजे आया तो उसके मम्मी बोली कि अभी तक मैं स्कूल से आया जो गया था साइकिल लेकर तो आया नहीं तो उसके पापा ने बोला कि कहीं साइकिल पंक्चर हो गया इसलिए आता होगा लेकिन आठ बज गया नौ बज गया फिर नहीं आया फिर हमने पुलिस में कम्प्लेन किया पुलिस वाले आए फिर हमने पूरी रात खोजे उसको कहीं नहीं मिला फिर रात में उसकी मम्मी ने मह की मम्मी ने उसके पापा को बोला की कल वो बहुत डर गया था और बोला कि वो दो दिन में ऐसा बच्चा बोला था कि मैं तुमको मरवा दूंगा और बहुत डरा हुआ था फिर हमने स्कूल में गए कि ऐसा, ऐसा है, तो हम स्कूल में चलते हैं स्कूल में गए तो प्रिंसिपल ने सब बच्चे को बुलाया तो बच्चे ने बोला कि हमने मारा नहीं था थोड़ा मजाक किया लेकिन फिर उसके क्लास पहले जो था बच्चा एक आया आठवां वाला तो बोला कि नहीं ये तो बहुत मारा था उसको वो टीचर ने उसको डांट दिया कि नहीं ऐसा नहीं है तो ऐसा तो मैं देखा था फिर बच्चा ने डर कर चुप हो गया फिर हमने बोला चलो सीसीटीवी कैमरा दिखा दो तो सीसीटीवी कैमरा मैन भी आधे घंटे लगा दिए और कुछ केबल नहीं अच्छा छोड़ा था तो कुछ पासवर्ड नहीं मिल रहा था ऐसे ऐसे एक घंटे लग गए फिर हमने किसी हमारा आपके कलिग ने फोन किया कि साइकिल ये कहीं दिख रहा है तो याद का है फिर हमने वहाँ पे गया तो देखे तालाब में बच्चा मेरा उल्टा पड़ा हुआ था तो मुश्किल से दो फुट पानी था वहाँ पे और वहाँ पे तो हमने पुलिस वाले और सब एफ आई आर फायर आए निकाले उसके गढ़े दाग जैसा लगा हमको और मुँह पे पूरा झाग था हमने पी के लिए आए हम लोग सुबह से सिविल में है लेकिन पुलिस वाले हैं हमारे पूरे सोसाइटी है लेकिन अभी तक स्कूल का एक भी टीचर प्रिंसिपल को यहाँ पे दिखाई नहीं दिए यहां, हमारा स्कूल का बच्चा तो जाके हम भी देखे यह क्या हुआ है बच्चा का स्कूल का सिर्फ तो स्कूल घटना तो बनी है स्कूल तो स्कूल वाले क्या, मतलब क्या, क्या मेरा तो बच्चा कल ही बच्चा को स्कूल में ऐसा हुआ और आज मेरा बच्चा मेरे पास में नहीं है हम तो स्कूल में ही सब गलती मानेंगे कि हमारे स्कूल में कुछ एविडेंट ऐसा हुआ है कि हमारा बच्चा हमारे पास में नहीं है वो बच्चे की गलती हो प्रिंसिपल की गलती हो स्कूल की गलती हो और अभी पीएम एम में जो करवाए शिविर में तो वहाँ पे बोल रहे हैं कि ऐसा कुछ दिख नहीं रहा है तो हमारी इच्छा है बच्चे पे और प्रिंसिपल पे स्कूल पे कुछ नजर चेक किया जाए कि यहाँ क्या है ताकि हमको न्याय मिल सके कब हम बच्चे को लेके जाएंगे यहाँ स्कूल कहाँ पे है और क्या नाम है सचिन में है सरस्वती हिंदी विद्यालय अभी क्या आप क्या न्याय मान की हमारे बच्चे को न्याय मिले बच्चे हमारे चौदह साल का है नौवीं में पढ़ता है वो अपने पूरी करेगा उसको तो मार के फेंका हुआ है ऐसा लग रहा है तो इस पे पुलिस कार्रवाई बराबर से चेक हो पूरा हो पूरा उसमें नीचे तक जाए उसमें कि क्या है मुंह से झाग आया हुआ है तो गले में निशान है सब कुछ है ये सब दिखता है लेकिन अभी इस पे मैं चाहता हूँ कि एफ हो बच्चे पे स्कूल पे और इसकी कार्रवाई अंदर तक जाए और पूरा सियोर निकले की क्या है फिर हम बॉडी को लेके जाएंगे यहाँ આ મામલે હવે ડીઈઓ દ્વારા તપાસ કમિટીની રચના કરવામાં આવી છે આ તપાસ કમિટીમાં વર્ગ ત્રણ અને બેના કુલ ત્રણ અધિકારી સામેલ છે પોલીસની સાથે હવે જિલ્લા શિક્ષણ અધિકારી કચેરી પણ તપાસમાં સામેલ થશે મૃતકના પિતાએ શાળાના શિક્ષકો અને અન્ય વિદ્યાર્થીઓ પર જે આરોપ લગાડ્યા છે તેને લઈને પણ તપાસ કરવામાં આવશે તપાસ બાદ સત્ય શું છે તે જોવાનું રહ્યું સુરતથી સંવાદદાતા સંજયસિંહ રાઠોડનો અહેવાલ